ये देखो छोटी, मेरे भाई ने कितनी अच्छी छतरी बनाई है मेरे लिए। दिखाना दीदी। इसे मत छुओ। जाओ यहाँ से, अपनी टूटी छतरी के साथ खेलो। छोटी तुम उदास मत हो, इन लोगों से मैं 100 गुना अच्छी छतरी बना के दिखाऊंगा। तुम नहीं बना पाओगे छतरी। दमे तो इस पत्ती की छतरी बना के दिखाना। बस तुम लोग थोड़ी देर इंतजार करके देखो। ओ मिल गया बांस का डंडा, अब बनाऊंगा इससे बहुत अच्छी छतरी। ये देखो दीदी, मेरे भाई ने मेरे लिए छतरी बना दिया। आपसे बहुत सुंदर और 100 गुना अच्छा भी है।